सो गाइस, आज हम कावासाकी निंजा ZX-10R और KTM की 1390 सुपर ड्यूक के बीच में साउंड कंपैरिजन करेंगे। तो आओ यार देखते हैं इन दोनों सुपर बाइक में से किसका साउंड ज्यादा बेस्ट है। तो आओ यार शुरू करते हैं। बट उससे पहले बाइक लवर लाइक करो, कार लवर सब्सक्राइब करो। तो ओके, सबसे पहले साउंड आता है KTM की 1390 सुपर ड्यूक का। नाइस। पर अब साउंड आता है ZX-10R का। तो गाइस यार, मेरे अकॉर्डिंग तो दोनों ही बाइक बेस्ट है। वैसे आपके अकॉर्डिंग किसका साउंड ज्यादा बेस्ट लगा, कमेंट में जरूर बता।